सोने समझे जन मोदित मन, मज्जह अति अनुराग। लयहि चार फल अछत तनो, साधु समाज प्रयाग। सियावल रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय। जो मनुष्य इस संत समाज रूपी तीर्थराज का प्रभाव प्रसन्न मन से सुनते और समझते हैं और फिर अत्यंत प्रेम पूर्वक उसमें गोते लगाते हैं, वे इस शरीर के रहते ही धर्म अर्थ काम मोक्ष चारों फल को पा लेते हैं। माय जाने फल पेखें तत्काला, काके हो ये पेके कहूँ मराला। सुने आचरज करें जन कोई, सत्संगति महिमा नहीं गोई। इस तीर्थराज में स्नान का फल तत्काल ऐसा देखने में आता है कि कौवे कोयल बन जाते हैं और बगुले हंस। यह सुनकर कोई आश्चर्य न करे, क्योंकि सत्संग की महिमा छिपी नहीं है। वाल्मीकि नारद घट जोनी, निज निज मुख ने कहीं निज होनी। जल चर थल चर नभ चर नाना, जे जड़ चेतन जीव जहाना। वाल्मीकि जी, नारद जी और अगस्त्य जी ने अपने अपने मुखों से अपनी होनी कही है। जल में रहने वाले, जमीन पर चलने वाले और आकाश में विचरने वाले नाना प्रकार के जड़ चेतन जितने जीव इस जगत में हैं। मत कीरत गत भूत भलाई, जब जह जतन जहाँ जह पाई। सो जानब सत्संग प्रभाऊ, लोकहु वेद नयान पाऊ। उनमें से जिसने जिस समय जहाँ कहीं भी जिस किसी यंत्र से बुद्धि, कीर्ति, सद्गति, विभूति, ऐश्वर्य और भलाई पाई है, सो सब सत्संग का ही प्रभाव समझना चाहिए। वेदों में, लोक में इनकी प्राप्ति दूसरा कोई उपाय नहीं है। बिनु सत्संग विवेक न होई, राम कृपा बिनु सुलभ न सोई। सत्संगत मुद मंगल मूला, सोई फल सिद्ध सब साधक फूला। सत्संग के बिना विवेक नहीं होता और श्री राम जी की कृपा के बिना वह सत्संग सहज में मिलता नहीं है। सत्संगति आनंद और कल्याण की जड़ है। सत्संग की सिद्धि ही फल है और सब साधन तो फूल है। 60 सुध रहे सत्संगति पाई, पारस परस कुधात सुहाई। विधि बस सुजन सुसंगत परहि, फन मन सब निज गुण अनुसरहि। दुष्ट भी सत्संगति पाकर सुधर जाते हैं। जैसे पारस के स्पर्श से लोहा सुहावना हो जाता है, सुंदर सोना बन जाता है, किंतु देव योग से यदि कभी सज्जन कुसंगति में पड़ जाते हैं तो वे वहाँ भी सांप की मणि के समान गुणों का ही अनुसरण करते हैं। विधि हरि हरे कवि को विद्वानी, कहते साधु महिमा सकुचानी। सो मोसन कहें जात न कैसे, साक वन के मणि गुण गण जैसे। ब्रह्मा, विष्णु, शिव, कवि, पंडितों की वाणी भी संत महिमा वर्णन करने में सक्षाती है। वह मुझसे किस प्रकार नहीं कही जाती, जैसे साग तरकारी बेचने वाले से मणियों के गुण समूह नहीं कहे जा सकते। बंदा हो संत समान चित, हित अनहित नहीं कोई। अंजलि गत सुबह सुमन जिमें, सम सुगंध कर दोय। मैं संतों को प्रणाम करता हूँ जिसके चित्त में समता है, जिनका न कोई मित्र है और न शत्रु है, जैसे
अंजलि में रखे हुए सुंदर फूल दोनों ही हाथों को समान रूप से सुगंध करते हैं, वैसे ही संत शत्रु और मित्र दोनों की समान रूप से कल्याण करते हैं। संत सरल चित जगत हित, जान स्वभाव स्नेह, बाल विनय सुन कर कृपा, राम चरण रति देव। संत सरल हृदय और जगत के हितकारी होते हैं। उनके ऐसे स्वभाव और स्नेह को जानकर मैं विनय करता हूँ। मेरी इस बाल विनय को सुनकर कृपा करके श्री राम जी के चरण में मुझे प्रीति दे। बहोर बंदे खाले गणेश सति भाई, जे बिनु काज दाहिन होवाए, परहित हान लाभ जिनके रे, उजरे हरस विषाद बसेरे। अब मैं सच्चे भाव से दुष्टों को प्रणाम करता हूँ, जो बिना ही प्रयोजन अपना हित करने वाले के ही प्रति आचरण करते हैं। दूसरों के हित को हानि ही उनकी दृष्टि में लाभ है। उनको दूसरों के उजड़ने में हर्ष और बचने में विषाद होता है। हरिहर जस राकेश राहु से, पर काज भट सहस बाहु से, ये पर दोष लखे सह साखी, पर हित घृत जिनके मन माखी। जो हरि और हर के यश रूपी पूर्णिमा के चंद्रमा के लिए राहु के समान हैं और दूसरों की बुराई करने में सहस्त्र बाहु के समान वीर हैं, जो दूसरों के दोषों को हजार आँखों से देखते हैं और दूसरों के हित रूपी घी के लिए मक्खी के समान हैं। अर्थात जिस प्रकार मक्खी घी में गिरकर उसे खराब कर देती है और स्वयं ही मर जाती है, उसी प्रकार दुष्ट लोग दूसरों के बने बनाए काम को अपनी हानि करके भी बिगाड़ लेते हैं। तेज कृष्णानु रोष मह शेषा, मघ अवगुण धन धनी धनेशा, उदय कीत समहित सब ही के, कुंभकर्ण सम सोवतनी के। जो तेज में अग्नि और क्रोध में जमराज के समान है, पाप और अवगुण रूपी धन में कुबेर के समान है, जिनकी बढ़ती सभी के हित का नाश करने के लिए केतु के समान है और उनके कुंभकर्ण की तरह सोते रहने में ही भलाई है। पर अकाज लग तन पर हरहि, जिमह में उपाल कृषि दल करहि, बंदहु खल जस शेष सरोसा, सहस बदन वरनय पर दोषा। जैसे ओले खेती का नाश करके आप ही गल जाते हैं, वैसे ही वे दूसरों का काम बिगाड़ने के लिए अपने शरीर तक छोड़ देते हैं। मैं दुष्टों को शेष जी के समान समझकर प्रणाम करता हूँ, जो पराये दोषों का हजार मुखों से बड़े रोष के साथ वर्णन करते हैं। पुण्य प्रणो पृथुराज समाना, पर अघ सुनहि सहस दस कान्हा, बहोर साक्र समय विनवहु तेहि, संतत सुरानी के हित जेहि। पुनः उनके राजा पृथु के समान जानकर प्रणाम करता हूँ, जो 10,000 कानों से दूसरों के पापों को सुनते हैं। फिर इंद्र के समान मानकर उनकी विनय करता हूँ, जिनको सुरा मदरा नीकी और हितकारी मालूम देती है। इंद्र के लिए भी सुरा नीक अर्थात देवताओं की सेना हितकारी है। बचन वज्र जह सदा प्यारा, सहस नयन पर दोष निहारा। जिनको कठोर वचन रूपी वज्र सदा प्यारा लगता है और जो हजार आँखों से दूसरों के दोषों को देखते हैं। उदासीन अरमीत हित, सुनत जरह खलरी,
जाने पान जुग जोर जने विनती करें सप्रीत। सियावर रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय। दुष्टों की यह रीति है कि वे उदासीन शत्रु अथवा मित्र किसी का भी हित सुनकर जलते हैं। यह जानकर दोनों हाथ जोड़कर यह जन प्रेम पूर्वक सबसे विनय करता हूँ। मैं अपनी दस कीने हो रा, तिने जोर न लाओ बेभोरा। वायस फल यह अति अनुरागा, हो निराम से कबहू की कागा। मैंने अपनी ओर से विनती की है, परंतु वे अपने ओर से कभी नहीं चूकेंगे। कौवे को बड़े प्रेम से पालिए, परंतु वे क्या कभी मांस के त्यागी हो सकते हैं। वंदो संत असाजन चरना, दुख प्रद अभय बीच कछु वरना। बिछुरत एक प्राण हर लेही, मिलत एक दुख दारुण देही। अब मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करता हूँ। दोनों ही दुख देने वाले हैं, परंतु उनमें कुछ अंतर कहा गया है। वह अंतर यह है कि एक संत जो बिछड़ते समय प्राण हर लेते हैं और दूसरे असंत तब करुणा दुख देते हैं। अर्थात संतों का बिछड़ना मरने के समान दुखदायी होता है। उपजे हैं एक संग जग माही, जलज जो के जिम गुण विलगाही। सुधा सुरा सम साधु साधु, जनक एक जग जलधि अगाधु। दोनों संत और असंत जगत में एक साथ पैदा होते हैं, पर एक साथ पैदा होने वाले कमल और जौ की तरह उनके गुण अलग अलग होते हैं। साधु अमृत के समान और असाधु मदिरा के समान। दोनों को उत्पन्न करने वाला जगत रूपी अगाध समुद्र एक ही है। शास्त्रों में समुद्र मंथन से ही अमृत और मदिरा दोनों ही उत्पन्न बताई गई हैं। भले अन भले निज निज कर तूती, लहत सुजस अपलोक विभूति। सुधा सुधा कर सुर सर साधु, गरल अनल कलिमल सर व्याधु। गुण अवगुण जानत सब कोई, जो जह भावनी के तह सोई। भले और बुरे अपनी अपनी करनी के अनुसार सुंदर यश और अपयश की संपत्ति पाते हैं। अमृत चंद्रमा गंगा जी और साधु एवं विष अग्नि कलयुग के पापों की नदी अर्थात कर्मनाशा और हिंसा करने वाला व्याघ्र। इनके गुण अवगुण सब कोई जानते हैं, किंतु जिसे जो भाता है उसे वही अच्छा लगता है। भलो भला यही पे लयई, लयई निसायहि। सुधा सुराहि हो अमरता, गरल सरायहि। सियावर रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय। भला भलाई ही ग्रहण करता है और नीच नीचता ही ग्रहण करता है। अमृत की सराहना अमर करने में होती है और विष की मारने में।